इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शिप कितने टाइप के होते हैं और अलग अलग शिप के क्या क्या काम होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे शिप कितने टाइप के होते हैं। जनरल कार्गो शिप कार्गो को एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट तक इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने का काम करता है, एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक। ये शिप साइज में थोड़ा छोटा होता है। इस शिप में काफी क्वांटिटी के साथ कार्गो को लोड किया जाता है, जैसे कि आयरन, कोल्ड और एल्यूमिनियम जैसे चीजों। बल्क कैरियर शिप ये शिप में लोड होते हैं, जैसे ग्रेन्स, कोल और सीमेंट इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किए जाते हैं। कंटेनर शिप ये शिप में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट किए जाते हैं मशीनरीज आइटम और फूड और व्हीकल्स के लिए, तो ये शिप को कंटेनर शिप कहा जाता है। टैंकर शिप ये शिप में लोड होते हैं, ऑयल का इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाता है, जैसे क्रूड ऑयल, रिफाइनरी, केमिकल ऑयल, पेट्रोलियम और पेट्रोकेमिकल जैसे आदि। एलपीजी और एलएनजी शिप एलपीजी का गैस हम कुकिंग और व्हीकल में इस्तेमाल करते हैं, और दूसरा होता है केमिकल गैस, जैसे अमोनिया, विनाइल क्लोराइड और इथेनॉल ऑक्साइड। इसीलिए इस शिप को एलपीजी और एलएनजी शिप कहा जाता है। रोरो शिप ये शिप के द्वारा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट किया जाता है, जैसे व्हील कार्गो, कार और ट्रक और बसेस और रेल रोड कार्स। रोरो शिप के द्वारा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किया जाता है।